ये टंकी आकर पुलिस वाले को लगती है। फिर ये पुलिस वाला उस टंकी को चेक करने जाता है, लेकिन तभी एक आदमी आ जाता है। वह इस पुलिस वाले को टंकी चेक करने से रोकता है, कहता है कि इसमें कुछ नहीं है, मैं बाजार से न्यू लाया हूँ। पर पुलिस वाला नहीं मानता, वह टंकी चेक करने ही जाता है। तभी उसके मोबाइल पर फोन आता है। पर यह आदमी टंकी क्यों नहीं चेक करवाता है? क्योंकि इस टंकी के अंदर बहुत खतरनाक चीज होती। पर क्या चीज होती है, उससे जानने से पहले बहुत इंटेलिजेंट हैं वो लोग, फटाफट से इस वीडियो को लाइक करके इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर देना और कमेंट में सभी लोग अपना प्यारा सा नाम जरूर लिख देना। उसके बाद टंकी में एक बच्चा होता है।